कंडाघाट के समस्त क्षेत्र को धुंध ने लिया अपनी आगोश में। दिन भर रिमझिम बारिश का दौर रहा जारी। राष्ट्रीय उच्च मार्ग 5 चंडीगढ़ शिमला सड़क मार्ग पर स्थित नगर पंचायत कंडाघाट में आज सुबह से मौसम में कई उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे हैं। आज सुबह से ही धुंध ने कंडाघाट के संपूर्ण क्षेत्र को अपनी आगोश में लिए हुए है। फिर अचानक मौसम ने करवट बदली और फिर बारिश का दौर शुरू हो गया और यह रिमझिम बारिश का दौर देर सायं तक जारी रहा। कंडाघाट से हिल्स न्यूज़ 24 की ब्यूरो रिपोर्ट।